मैं कैसे मान लूं कि इतने लग्जरी आइटम को आप चूल्हे पर रख सकती हैं? बिल्कुल चूल्हे पे रख सकते हैं भाई, ये हीट रेजिस्टेंट है, आप इसको चूल्हे पे भी रख सकते हैं। ये एयर टाइट इसकी लिड दी हुई है, 1000 ml इसकी कैपेसिटी है। इसमें दूसरा भी कलर आपको मिल जाएगा, ये देखिए ट्रांसपेरेंट में भी आपको मिल जाएगा। इसमें देखें ये वाला इसके अंदर एक्स्ट्रा फीचर है, ये आप इजीली जो है इसके अंदर पत्ती वगैरह स्टैंड कर सकते हैं। 900 ml इसकी कैपेसिटी है। प्राइसिंग की बात करें तो ये दोनों आपको 1200 रुपए की प्राइस में मिलेंगे और ये वाली आपको मिलेगी सिर्फ और सिर्फ 1300 रुपए की प्राइस में। अच्छा जी, ये वाली जो ऑफर है सिर्फ और सिर्फ कराची वालों के लिए, आउट ऑफ सिटी वालों को ये नहीं मिलेगी। तो आना होगा आपको बोलते जा रहा है शॉपिंग मॉल, बेसमेंट फ्लोर, B70 BN ट्रेडर्स पे। ऑनलाइन के लिए जो हमारा नंबर है 0342274106 थैंक यू।